हे गाइस, वेलकम टू इक्लिप्स एजुकेशन। आइए बिहार के एग्जामिनेशन से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट देखते हैं। बिहार विधान परिषद असिस्टेंट, जो कि एडवर्टीजमेंट 2019 के अंतर्गत आती है, उसका टाइपिंग टेस्ट हुआ था 2 और 3 अगस्त 2021 को। तो उसके रिजल्ट्स आ चुके हैं और टोटल 591 कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस उन कैंडिडेट्स को। तो ये बेसिकली एक असिस्टेंट के टोटल 31 पोस्ट हैं और इसका एडवर्टीजमेंट 2019 में हुआ था। तो एग्ज़ामिनेशन बहुत ही लंबे टाइम बाद हुआ। एग्ज़ामिनेशन तो खैर कुछ देरी के बाद हुआ था, बट इसके रिज़ल्ट्स आए थे बहुत दिनों के बाद, जो कि काफ़ी अनएक्सपेक्टेड था। और उसी बेसिस पे पीटी के जो रिज़ल्ट्स आए थे वो बहुत दिन के बाद आए थे और बहुत कैंडिडेट्स को तो पता भी नहीं था कि उनका ये इसमें पीटी क्लियर हो गया है। वो उसी बेसिस पे फिर टाइपिंग टेस्ट हुआ था, जो कि नेक्स्ट स्टेप होता है। तो बिहार विधान परिषद असिस्टेंट के अंतर्गत जो एग्ज़ामिनेशन होना है वो बेसिकली 3 स्टेप में होना है। तो 3 स्टेप में पहले तो पीटी हो चुका है, जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था और ये ऑब्जेक्टिव था। तो इसके रिजल्ट्स आ चुके हैं और लगभग 3300 कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया था। उसी बेसिस पे फिर हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग और एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग टेस्ट हुआ था 2 और 3 अगस्त को। तो उसके रिज़ल्ट्स ये रहे आपके सामने। ये टोटल 591 कैंडिडेट्स हैं। मैं इस रिज़ल्ट को डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा, आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। ये इजी होगा। और टेस्ट सीट जो है 31, पीटी में लगभग 3300 रिजल्ट दिया गया था, टाइपिंग टेस्ट में 591। तो कंपटीशन बहुत टफ होने वाला है। पता नहीं ये लोग किस तरीके से रिजल्ट दे रहे हैं, बेसिकली इतने कम सीट्स के लिए, या कोई भी सीट्स, जितना सीट्स रहता है सिस्टम तो यही कहता है कि जितना सीट्स है उसके लगभग 10 गुना रिज़ल्ट दिया जाता है, बट ये तो काफ़ी ज़्यादा है। पीटी में तो लगभग 100 गुना से भी ऊपर था और टाइपिंग टेस्ट में भी 10% से ज़्यादा ही है। तो ये नेक्स्ट फेज़ में जो जाएंगे मेंस में, जो कि डिस्क्रिप्टिव होना है। यहाँ आप देख सकते हैं, इसमें साफ दिया गया है इस रिज़ल्ट में कि नेक्स्ट स्टेप जो है मुख्य परीक्षा वर्णनात्मक होगा। और मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो एडवर्टीजमेंट में भी दिया गया है कि असिस्टेंट का मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो हिंदी टाइपिंग और मेंस के मार्क्स के बेसिस पे बनेगा। तो गाइज काइंडली आप लोग इसको देख लें और जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक चेक नहीं किया है वो चेक कर लिए, क्योंकि ये रिज़ल्ट इधर ही आया है 5 नवंबर को और इसका एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबली जनवरी या फेब 2022 में होना है, क्योंकि बिहार से रिलेटेड जो भी एग्ज़ामिनेशन है ये उसी टाइम तक के लिए पोस्टपोन कर दिए गए हैं या फिर शेड्यूल कर दिए गए हैं। तो आप जिनका क्लियर हो गया है मेंस की तैयारी में लग जाएं और बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें इक्लिप्स एजुकेशन के साथ। सो थैंक यू and please like and subscribe and hit the bell icon for further updates. Thank you.